गाइस मेरे साथ में देव हैं और मेरू हैं। तो दोस्तों हम फाइनली आ चुके हैं भगवान के दर्शन करने के लिए। एक ऐसा स्थान, बहुत सुंदर स्थान है। जब हम छोटे छोटे थे तब इस स्थान पे आते थे, क्योंकि बहुत सारे व्यक्तियों के खांसी कभी ख़त्म नहीं होती। तो कहते हैं इस दुनिया में ऐसी शक्तियाँ हैं, तो उन्हीं में से एक स्थान ये है, भगवान का बना हुआ है। तो जिस पल की प्रतीक्षा थी वो आ चुका है। खुरकलिया बाबूजी के हम आ चुके हैं। इनको खुरकलिया बाबूजी कहते हैं, खरकलिया बाबूजी कहते हैं। खांसी वाले देवता, खांसी वाले देवता के स्थान पे आ चुके हैं, क्योंकि इस स्थान पर बहुत से मतलब पुराने लोग कहते हैं कि ये ऐसे स्थान होते, देवी शक्तियाँ होती हैं, जिस वजह से खांसी अच्छी होती है। बहुत सारे बच्चे होते हैं, जैसे ये आप देख सकते हैं, किसी के ये कपड़े हैं, किसी के क्या क्या कपड़े हैं, तरह तरह के। तो आज भी आस्था अपनी जगह है, धर्म अपनी जगह है, विज्ञान अपनी जगह है। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे श्रद्धा का केंद्र है। यहाँ अभी वर्तमान में लगभग पिछले 5-6 महीने से यहाँ पे कोई नहीं आया है, लगता है ये स्थान है प्रभु का। क्योंकि हमारे राजस्थान के रग रग में धर्म संस्कृति बसी हुई है। यहाँ पे धूप ध्यान करते हैं, जब साल में एक बार पूरे गांव की तरफ से यहाँ पे धूप लगता है। तो ये स्थान है। यहाँ पे बच्चों को क्या इधर से उधर, उस तरफ से इस तरफ निकाला जाता है। और यही है यहाँ की धर्म संस्कृति है कि लोगों को इस चमत्कार के माध्यम से भगवान से रूबरू होने का मौका मिलता है। और भगवान के जो शक्ति स्वरूप कुछ अंश होते हैं, उससे वो चीज़ें सही हो जाती हैं। तो इस वीडियो के साथ बने रहिए, आपको यहाँ पे और भी बताएंगे बहुत सारी चीज़ें। आप लोग यहीं रह रहे हैं ना, ठीक है? मैं एक बार ऊपर दर्शन करके आता हूँ। ये धूप वगैरह के लिए यहाँ पे सरफराज को पानी पिलाने के लिए, दूध पिलाने के लिए
चीज़ें रखी जाती हैं। कण कण में गूंजे जय जय राजस्थान के वाक्यांश को पूर्ण मजा आ गया। आज का सफर बहुत शानदार था। और क्योंकि ये स्थान ऐसा है जहाँ पे बुखार, खांसी, ऐसी जो भी बीमारियाँ होती हैं उनका पहले के ज़माने में निदान होता था। अपनी देवभूमि, अपनी यह हिंदुत्व, ये सनातन संस्कृति का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है, इसी प्रकार अपने इस क्षेत्र की और वीडियो पाने के लिए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू सो मच।